बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों पिछली वीडियो में आपको बताया था कि अगली वीडियो जो है वो इस मशीन के बारे में कहा था आपको कि ये इस मशीन पे बनाएंगे अगली वीडियो। तो दोस्तों ये मशीन वही हार्डवेस्टर ही है, लेकिन इसको इन्होंने चेंज किया। ये पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी इन्होंने अब इसमें तैयार कर दी है कि ये अब एक ही वक्त में कटाई भी करती है और साथ में ही तूड़ी बनाती है। तो दोस्तों इसी बारे में इनसे बात करेंगे। ये सिर्फ तूड़ी के लिए नहीं, ये जब चावलों की कटाई होती है उसके लिए फिर ये पीछे वाला हिस्सा इसको चेंज कर दिया जाता है और चावलों की भी कटाई की जाती है, मुंजी की कटाई जो होती है। तो दोस्तों इनसे अभी यही बात करेंगे कि ये कितने में तैयार होती है और कितने पैसों में तैयार होती है, इसका टोटल ख़र्चा जो है कितना आता है और ये तकरीबन कितनी देर में, अगर इनसे कोई रब्ता करना चाहे, कोई तैयार करवाना चाहे तो कितनी देर में ये तैयार होगी। और इसका जो खर्चा वगैरह है वो भी इनसे पूछेंगे। इसमें क्या चीज़ जो है मतलब मुश्किल होती है या कोई जो भी चेंजिंग है इनसे वो भी बात करेंगे। तो दोस्तों इनसे ड्राइवरों का पूछेंगे, ड्राइवरों को मसला वगैरह इनसे नई मशीन से। तो दोस्तों इनसे बात करते हैं कि ये एकड़ का जो है रेट वगैरह कितना होता है और एक दिन में तकरीबन कितने एकड़ तक ये कटाई कर देते हैं। इसका रेट जो दोस्तों दूसरी से ज़्यादा हो, क्योंकि ये तूड़ी भी साथ ही बनाती है। तो एक एकड़ में तो एक दिन में तकरीबन कितने एकड़ कटाई करती है और ये महीने का जो सीज़न होता है उसमें तकरीबन कितने एकड़ तक जो कटाई कर देती है, इसका रेट वगैरह भी इनसे पूछते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसकी कंडीशन दिखाते हैं, उसके बाद आपसे बात करेंगे। तो दोस्तों अभी सबसे पहले इसकी कंडीशन दिखाते हैं, कंडीशन दिखा के फिर इनसे बात करेंगे कि इसकी जो प्राइस वगैरह कितने की है। अगर कोई इसी हालत में लेना चाहे तो उसकी वो कितने की होगी। अगर कोई इसको चेंज करवाना चाहे, अपनी मशीन को ये बनवाना चाहे तो उसके लिए कितने पैसे लगेंगे। दोस्तों इनसे बात करते हैं, हमारे साथ ही रहिएगा। वीडियो का एंड देखिएगा, इंशाल्लाह आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली जो नई वीडियो वो आप लोगों तक पहुंचती रहे। और बेल आइकन को भी दबा लेना ताकि आने वाली नई वीडियो जो उसका नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक पहुंचता रहे। और कमेंट्स करके ज़रूर बताना है कि ये वीडियो आपको कैसे। तो दोस्तों सबसे पहले इसकी जो कंडीशन है वो आपको ये दिखाते हैं। ये बूंग वाली साइड है इसकी। तो ये तकरीबन इसको 4 से 5 साल हो गए हैं जो पाकिस्तान में आके ये मतलब चल रही है। तो दोस्तों इसकी कीमत भी पूछेंगे कि अगर इसी कंडीशन में कोई लेना चाहे तो उसकी कितनी कीमत होगी। तो दोस्तों ये तरपाल वगैरह इन्होंने दिया हुआ, क्योंकि अभी ये इन्होंने खड़ी की है इसकी, अब रिपेयरिंग इन्होंने शुरू कर रहे हैं। ये थोड़े दिनों तक तकरीबन इसकी जो है कटाई वगैरह शुरू हो जाएगी, इसलिए इसकी रिपेयरिंग शुरू है। दोस्तों ये पीछे वाले टायर हैं जो बहुत अच्छी कंडीशन में हैं। तो दोस्तों ये इसका जो हिस्सा है पीछे वाला, ये इसका चेंज किया जाता है। तो इसके साथ ये पीछे से ये इसमें इसकी तूड़ी जो है ना जमा हो जाती है। तो ये इसके नीचे कब्जे वगैरह लगे हुए, ये जो जोड़ है इस जोड़ से फिर ये खुलती है ऐसे। तो इसकी जो तूड़ी है वो नीचे खुद ही ऑटोमेटिक जो नीचे आ जाती है और ये खाली हो जाता है और इसको दोबारा जो है चला दिया जाता है। तो दोस्तों इसकी ये पिछले बैक साइड है। तो देखना बाकी तो सारी मशीन जो है वही है, सिर्फ पीछे वाला जो हिस्सा इसका चेंज हुआ है। तो ये कंडीशन है दोस्तों। ये वही बेल्ट वाली साइड, ये इसके आगे वाले साइड जो बड़े टायर हैं। कंडीशन तो इसकी भी तकरीबन इनकी ठीक है, लेकिन पीछे वाले जो ज़्यादा बेहतर थे। तो ये भी दोस्तों 80-70 में ही है। तो ये इसके टूल वगैरह लगे हुए हैं इसके सामान वगैरह रखने के लिए। ये जो आगे वाले टायर हैं, उसके बाद ये इसका फ्रंट है। तो कैबिन इसका लगा हुआ है, तो अच्छी कंडीशन में है ये भी। तो दोस्तों इनसे अभी बात करते हैं इसका जो खर्चा वगैरह, ऑयल वगैरह कितना इस्तेमाल होता है, कीमत सारी हर चीज़ जानने की कोशिश करेंगे।
तो जी दोस्तों, ये जो मशीन आपने अभी देखी है तो इसी पे हम आज बात करेंगे। तो दोस्तों, इसका रिव्यू मैंने किया था। ये मशीन जो है एक साथ ही कटाई भी करती है और तूड़ी भी बनाती है। तो इस वीडियो के लिए दोस्तों मैं बहुत दूर गया था, उधर जाकर उन्होंने रिव्यू किया था इसका। तो वीडियो के 2 पार्ट थे, जो गलती से एक पार्ट जो है मुझसे डिलीट हो गया। तो इसलिए ये वीडियो फिर इन्फॉर्मेशन मैंने उनसे कॉल पे ली है, क्योंकि उन्होंने अपनी मसरूफियत बताई कि वो आजकल सीज़न है मूंजी की कटाई के लिए, तो वो काफ़ी मतलब दूर गए हुए हैं। तो इसलिए उन्होंने फिर कॉल पे इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो हमें दे दी थी। तो मशीन दोस्तों वही है जो आप लोग आमतौर पे देखते हैं, हार्वेस्टर 80-70 है। तो उसी को चेंज करके ये मशीन तैयार की गई है, जो हो गए एक सादी तूड़ी बनाती है और कटाई भी करती है। तो दोस्तों, इसी की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको देते हैं कि इसकी जो कैपेसिटी है तूड़ी जमा करने की, वो एक साथ तकरीबन 35 से 40 मन तक अपने अंदर तूड़ी जमा कर सकती है। उसके बाद इसको खाली करके दोबारा फिर चलाया जाता है। तो गंदम की कैपेसिटी तो वो ही है, आपको पता ही है, जो तकरीबन 120 मन होती है इसकी 80-70 की। तो कटर दोस्तों इसका जो 13 फुट का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसने ज़्यादा ज़ोर लगाना होता है, एक साथ 2 काम करने होते हैं, तो इसलिए इसके लिए 13 फुट का जो कटर है वही मौजूद रहता है। तो दोस्तों, आज बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो प्राइस दोस्तों इसकी वही होती है जो बाहर से आए, जो इधर आके यूज़ नहीं होती। तो वो तकरीबन 60 से 65 लाख में मिलती है इंस्टॉलमेंट में, किस्तों में। तो जो नकद में लेते हैं उनको तकरीबन ये 50 लाख की मिलती है। तो उसी को दोस्तों फिर ये तैयार किया जाता है। तो इसकी तैयारी पे जो खर्चा आता है वो भी आपको बताते हैं कि और कहाँ से आप इसको तैयार करवा सकते हैं वो भी आपको बताते हैं। तो दोस्तों, इसके इंजन जो है वो इसके लिए 200 हॉर्स पावर का होना ज़रूरी है। दूसरी जो है वो तकरीबन 150 हॉर्स पावर पे भी चलती है, लेकिन इसके लिए 200 हॉर्स पावर का इंजन होना ज़रूरी है, क्योंकि इसका काम जो है वो डबल होता है। तो इसके बाद बात करते हैं इसकी परफॉर्मेंस की। तो दोस्तों, ये एक दिन में तकरीबन 17-18 से 20 एकड़ तक जो है कटाई करती है एक दिन में। और एक दिन में इस पे क्या खर्चा आता है और इसका ओवरऑल खर्चा जो है कितना होता है वो आपको बताते हैं। तो दोस्तों, इसका जो मोबिल ऑयल का खर्चा होता है वो 20 लीटर इसमें मोबिल ऑयल जो है चेंज होता है, और 20 लीटर जो है वो तकरीबन 10,000 रुपये उसका खर्चा आता है मोबिल चेंज करने का। और ये तकरीबन 60 एकड़ के बाद इसका मोबिल ऑयल चेंज कर दिया जाता है। तो इसके बाद इसका जो खर्चा होता है, दूसरा ड्राइवरों का खर्चा होता है, वो तकरीबन 2 लाख रुपया होता है सीज़न का खर्चा, जिसमें सीनियर ड्राइवर भी और दूसरा तीसरा हेल्पर वगैरह सब मिला के तकरीबन 2 लाख रुपया इसका सीज़न का खर्चा होता है ये वाला। तो उसके बाद इसका रिपेयरिंग का खर्चा भी 2 लाख होता है। जो आम हार्वेस्टर होती है उसका तकरीबन 1.25 लाख या 1.5 लाख तक होता है। इसका खर्चा ज़्यादा होता है, तकरीबन 2 लाख रुपया जो है सीज़न का खर्चा आ जाता है इस पर। रिपेयरिंग का खर्चा जो सीज़न शुरू होने से पहले होता है, सीज़न के अंदर जो होता है वो एक अलग खर्चा होता है। और उसके बाद इसका दोस्तों बात करते हैं कि 1 एकड़ पे इसका कितना खर्चा आता है, उसमें कितना डीजल इस्तेमाल होता है, ड्राइवर की क्या एवरेज आती है, हर चीज़ की एवरेज निकाल के 1 एकड़ पे इसका तकरीबन कितना खर्चा आ जाता है। तो इसमें दोस्तों डीजल इसका जो है तकरीबन 16 से 17 लीटर तक इस्तेमाल होता है 1 एकड़ में, जो तकरीबन 2,000 रुपये का डीजल बनता है। और इसके अलावा जो ड्राइवरों की एवरेज निकाली जाए तो 1 एकड़ पे तकरीबन 500 रुपया सबकी ड्राइवर कैलेंडर वगैरह की मिला के 500 रुपया फी एकड़ पे खर्चा आता है ड्राइवरों का। और उसके आगे 200 रुपया तकरीबन मोबिल ऑयल का खर्चा आता है फी एकड़ पे। तो दोस्तों, इस तरह 2,000 रुपया जो है वो हो गया डीजल का खर्चा, और 500 रुपया ड्राइवरों का खर्चा, 2500 और 200 रुपया जो है वो मोबिल ऑयल का खर्चा, तकरीबन 2700 रुपया ये। और वर्कशॉप की एक एवरेज के हिसाब से आप बीच में मिला लें तो टोटल खर्चा जो है मिला के तकरीबन 4,000 रुपया फी एकड़ पे खर्चा आ जाता है इसका। तो इसके बाद इसका जो रेट होता है, इसका रेट तकरीबन 10 से 11,000 रुपये तक चलता है। तो दोस्तों, 2 साल पहले जब हम अपनी मशीन लेके कटाई के लिए इसकी तूड़ी बनाने वाली चापड़ मशीन लेके गए हुए थे, तो उस टाइम हमने इस तरह की मशीन जो देखी थी, तो उस टाइम उसका रेट तकरीबन 9,000 रुपये होता था। अब इन्होंने बताया कि तकरीबन डीजल वगैरह हर चीज़ महंगी है, इसलिए इसका रेट 10 से 11,000 रुपये तक चलता है। तो इस तरह इसका तकरीबन 4,000 रुपये खर्चा निकाल के आपको तकरीबन 6,000 रुपये तक इसकी फी एकड़ के हिसाब से बचत आ सकती है। तो इसका जो सीज़न होता है, सीज़न में ये तकरीबन दोस्तों 400 एकड़ तक जो कटाई कर देती है, क्योंकि सीज़न ही गंदम का छोटा ही होता है, जल्दी ख़त्म हो जाता है। और ये मशीन जो है ये तूड़ी वगैरह बनाई है थोड़ा लेट शुरू होता है सीज़न, तो इसलिए अगर अच्छा सीज़न लगे तो तकरीबन 400 एकड़ तक ये कटाई कर देती है, अगर अच्छा सीज़न लगे तो उसके बाद फिर सीज़न इस मशीन को तैयार करने का जो खर्चा होता है वो तकरीबन दोस्तों 16 से 18 लाख रुपए तक इसका खर्चा आ जाता है। पहले ये तकरीबन 11, 12,
13 लाख तक जो इसकी तैयारी होती थी, लेकिन अब इसका खर्चा जो है वो बढ़ गया, हर चीज़ महंगी है। तो इसलिए ये तकरीबन 16 से 18 लाख रुपए तक इसका खर्चा आता है इस तरह इसमें आम हार्वेस्टर को इस तैयार करने के लिए। तो दोस्तों अब हम बात करने के इसको जो टोटल खर्चा के मशीन बंदा ले के उसको तैयार करवाता है तो कितना बनता है, तो उसके लिए आप खुद हिसाब लगा लें। अगर इंस्टॉलमेंट पे लेता है तो तकरीबन 60-65 लाख वो हो गया, और ये तकरीबन 65 और 5 70 80 लाख रुपए में ये मशीन पड़ेगी जो अनयूज़ होगी, पाकिस्तान में यूज़ नहीं होगी, बाहर से आएगी। और अगर कोई वैसे लेता है, सेकंड हैंड लेता है, तो वो उसकी लेने वाले की मर्ज़ी है, जिस तरह की भी ले, तो वो तो कोई 40 लाख में भी ले सकता है, 30 में भी ले सकता है, 50 में भी ले सकता है। तो उसके अलावा जो ऊपर वाला खर्चा वो चाहे नई मशीन है या पुरानी है, उस पर यही खर्चा होगा तकरीबन 16 से 18 लाख रुपए तक। तो इसके लिए दोस्तों जो अगर कोई बंदा ये मशीन तैयार करवाना चाहता है, तो जो जिनकी ये वर्कशॉप है और जिनकी मशीन है, दोस्तों इनकी अपनी मशीन है और इनकी वर्कशॉप भी है, ये खुद ही इसको तैयार करते हैं। तो इसके लिए ये सजाद साहब का मैं नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो जो भी बंदा तैयार करवाना चाहता है तो वो इस नंबर पर रब्ता करके उनसे ये इसके तैयार है। और वो तैयार करने के लिए जो है उनकी वर्कशॉप जो है मुजफ्फरगढ़ रोड मुल्तान पे है, तो इस नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जो है वो इंशाल्लाह हम साइलेज मशीन पे बनाएंगे। इसके अलावा जो भी नई मशीन है कि जो यूनिक हो, जो चीज़ें बहुत कम होती हैं, जिनकी इन्फॉर्मेशन मिलना बहुत मुश्किल होता है, दोस्तों उन मशीनों की भी इंशाल्लाह वीडियो बनाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह मशीन साइलेज मशीन पे बनाएंगे, उसकी प्राइस की बात करेंगे, और उसके लिए ट्रैक्टरों की भी ज़रूरत होती है, कितने ट्रैक्टरों की ज़रूरत होती है, ट्राली वगैरह इसकी, और उसके अलावा क्या क्या उसके खर्चे वगैरह हर चीज़ की उस पर भी बात करेंगे। तो दोस्तों इंशाल्लाह तो सीधे इंटरव्यू करेंगे उस पर भी। तो दोस्तों जब आगे जाकर सीज़न आएगा, नज़दीक चलती होगी, उस टाइम भी इसकी वीडियो बना के आपके साथ शेयर करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नई वीडियो जो आप दोस्तों तक पहुंचती रहे, और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो ओके दोस्तों, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।